मुद्दे की अहमियत यह है सर कि आपने समय भी दिया है और पूरा सदन गर्म है। मामला ये है कि स्कूल में नियम और नैतिकता का पाठ पढ़ाया जाता है और एक आम नया कोई विधायक शिकायत नहीं कर रहा है, जो हमारे कई बार मंत्री रहे और हरिनारायण बाबू शिक्षा मंत्री रहे। जब शिक्षा मंत्री के क्षेत्र में उनके आदेश का पालन अगर शिक्षक नहीं करता हो तो स्कूल का मेयार कितना गिरा है ये देखने की जरूरत है और करप्शन के अड्डे बन गए हैं, इसको जरा देखने की जरूरत है सर।